Good morning to all of you. So in the last class we have started a new chapter, that means chapter 1. Again we are going to start all these chapters. So chapter 1, that is nature and purpose of business. So in this we have studied the what is the introduction of the business, as well as what is the meaning of the business, concept of business. So the term business has been derived from the word busy. So the business means being busy. Okay, so there are two types of activities. First one is economic activities and second one is non-economic activities. Okay, so we have started the human activities are of two types, that is economic activities and the non-economic activities. So the activities which is done for the economic benefits. Okay, so like a teacher teaching in a school, a doctor practicing in a hospital, any employees working in a office, it is called doing any kind of activities for their economic benefit. And non-economic activities are basically deal with the, they do not produce any kind of direct economic benefit. They are basically for the self-satisfaction, like cooking, playing, going to the temple, going to the school, etc. Okay, so we have studied the economic activities. So types of economic activities are there. Three types, that is business, profession and the employment. So business means it is the those economic activities which are connected with the production, purchase, sale or the distribution of the goods and services, with the main objective is to earning more and more profit. Okay, so main motive उसमें क्या होता है कि कोई भी production करते हैं goods services का, purchase करना, उनको sale करना, and then distribute to those goods directly to the wholesaler or the retailer, basically for the earning profit. ये main objective क्या होता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा profit को earn कर सकें. Like these all are the examples, like fishing, mining, farming, manufacturing, wholesales, etc. Okay, now the next one is profession. So what is profession? Profession refers to the activities which require special knowledge and skill applied by an individual in his work to earn a living. ठीक है, profession क्या होता है? Activity होती है which requires special knowledge. कि इसमें क्या है? Special knowledge की requirement होती है and skilled, और कोई एक special knowledge होना चाहिए, कोई एक different क्या होना चाहिए, उसके पास training होनी चाहिए, skill होनी चाहिए to be applied. वो क्या है? Applied by an individual. एक individual क्या करेगा? उसको apply करेगा कोई भी knowledge और कोई skill को in his work. अपने work में क्या करेगा? वो उसके पास जो भी special knowledge है, जो भी उसके पास skill है, वो उन सारे को अप्लाई करेगा इन हिज और हर वर्क, अपने वो वर्क में वो उसको अप्लाई करेगा टू अर्न अ लिविंग. ठीक है, वो एम्प्लॉय करने के बाद उसको क्या है, लिविंग के लिए उसको अर्न करेगा, मतलब अपनी उसको अगर क्या है, क्वालिटी ऑफ लिविंग को एज वेल एज स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को इंक्रीज़ करना है, या अपने लिविंग के लिए बेसिकली, कि जो वो बेसिक मिनिमम सब्सिस्टेंस लेवल है या बेसिक नेसेसिटीज़ गुड्स है लाइक फूड, शेल्टर, क्लोथ, एजुकेशन, हेल्थ, तो वो सारी अपनी बेसिक नेसेसिटीज़ को फुलफ़िल कर सके, इसलिए जो भी उसके पास कोई स्पेशल नॉलेज होगा या कोई भी स्किल होगा, वो उनको क्या करेगा, अपने वर्क में अप्लाई करेगा. सो दीज एक्टिविटीज़ आर सब्जेक्ट टू गाइडलाइंस और कोड ऑफ कंडक्ट लेड डाउन बाय दी प्रोफेशनल बॉडीज़. देखिए, इस सारी एक्टिविटीज़ में क्या होता है, इन सारी एक्टिविटीज़ में क्या होता है, कुछ कोड ऑफ कंडक्ट होते हैं, कुछ रूल्स रेगुलेशंस होते हैं, कुछ उनके सर्टेन रूल्स एंड रेगुलेशन गाइडलाइंस होती हैं, विच इज़ लेड डाउन बाय दी प्रोफेशनल बॉडीज़. जो प्रोफेशनल बॉडीज़ होती हैं वो क्या करती हैं, कुछ अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस को बनाती हैं, जो डिफरेंट जो भी प्रोफेशन में है कोई भी इंडिविजुअल, उसको क्या करना पड़ता है, उन सारे को फॉलो करना पड़ता है. द पीपल हु आर इंगेज इन द प्रोफेशंस आर नोन एज प्रोफेशनल्स. ठीक है, जो पीपल जो इंगेज है किसी भी प्रोफेशन में, जिनके पास कोई स्पेशल नॉलेज है या कोई वो क्या है, वो उनके पास स्पेशल नॉलेज है, कोई स्किल है, जो भी इंडिविजुअल उन सारे वर्क में इंगेज होता है, प्रोफेशन में इंगेज होता है, उन्हें हम क्या बोलते हैं, प्रोफेशनल बोलते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल,
Lawyers are professionals engaged in the legal profession governed by the Bar Counseling of India. ठीक है, lawyer क्या होता है, एक professionals होते हैं engaged in the legal profession. ठीक है, वो किस profession में, legal. डिफरेंट जो भी लॉयर क्या होता है, वकील क्या होते हैं, कोई भी लीगल जो भी प्रोफेशंस होता है, लीगली जो काम होता है वो उसमें ही इंगेज होते हैं. एंड इट इज़ गवर्न्ड बाय द बार काउंसिल ऑफ इंडिया. जो बार काउंसिल है उसके थ्रू ये गवर्न होता है. डॉक्टर्स आर प्रोफेशनल्स हु आर इन द मेडिकल प्रोफेशन. ठीक है, डॉक्टर क्या होते हैं, प्रोफेशनल्स होते हैं जो कहाँ पे, मेडिकल प्रोफेशन में होते हैं. एंड दे आर गवर्न्ड बाय द मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया. ठीक है, वो क्या है कि वो मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया में क्या होते हैं, वो गवर्न होते हैं. ठीक है, तो क्या हो गया, एक लॉयर एक प्रोफेशन हो गया, टीचर भी एक प्रोफेशन हो गया. टीचर भी क्या होता है, टीचर भी एक प्रोफेशन ही होता है जो एक एजुकेशनल काउंसिल ऑफ इंडिया से क्या होते हैं, इट इज़ गवर्न बाय द एजुकेशन काउंसिल ऑफ इंडिया. एंड दी जो डॉक्टर्स हो गए वो भी क्या होते हैं, मेडिकल प्रोफेशन से इंगेज होते हैं जो इट इज़ गवर्न बाय द मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया. ओके, सो नेक्स्ट वन इज एम्प्लॉयमेंट. ओके, सो इकोनॉमिक एक्टिविटीज आर ऑफ थ्री कैटेगरीज. फर्स्ट वन इज बिजनेस, सेकेंड वन इज प्रोफेशन, एंड थर्ड वन इज एम्प्लॉयमेंट. ओके, सो एम्प्लॉयमेंट रेफर्स टू एन एक्टिविटी इन विच एन इंडिविजुअल वर्क्स रेगुलरली फॉर द अनदर पर्सन एंड गेट रिमुनरेटेड इन रिटर्न. ठीक है, एम्प्लॉयमेंट क्या होता है, एक एक्टिविटी होती है विच एन इंडिविजुअल वर्क्स रेगुलरली. कोई एक इंडिविजुअल क्या होता है, वो रेगुलरली वर्क करता है फॉर अनदर पर्सन, किसी अनदर पर्सन के लिए, एंड गेट रिमुनरेटेड इन रिटर्न. और उसको रिटर्न में क्या मिलता है, कुछ रिमुनरेटेड मतलब उसको रिटर्न में क्या है, कुछ सैलरी मिलती है. ठीक है, एम्प्लॉयमेंट क्या हो गया, कोई एक एक्टिविटी हो गई विच एन इंडिविजुअल वर्क, कोई एक इंडिविजुअल वर्क करता है रेगुलरली, कोई भी इंडिविजुअल वर्क करता है रेगुलरली फॉर अनदर पर्सन, मतलब कोई भी कंपनी में जैसे काम करता है वो क्या हो गया, किसी और अंदर अनदर पर्सन के लिए काम कर रहा है ना. ठीक है, वो क्या हो गया, अनदर पर्सन के लिए काम करता है एंड गेट रिमुनरेटेड इन रिटर्न, कि उसको रिटर्न में क्या होता है, सैलरीज मिलती है. सो दोज हु आर एम्प्लॉयड बाई अदर्स नोन एज एम्प्लॉयज. ठीक है, जो दूसरे के थ्रू क्या होते हैं, द वन दोज हु आर एम्प्लॉयड बाई अदर्स, दूसरों के थ्रू क्या होते हैं, अदर्स के थ्रू वो जिनको एम्प्लॉयमेंट मिलती है, जो एम्प्लॉयड होते हैं उनको क्या बोलते हैं, एम्प्लॉयज. ठीक है, जैसे कोई भी एक कंपनी है उसमें डिफरेंट पर्सन क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, तो किसी ने उनको क्या किया होगा, एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड किया होगा. तो जो वहाँ पे वर्कर्स हैं जो काम कर रहे हैं उनको क्या बोलते हैं, एम्प्लॉयज बोलते हैं. एंड द पर्सन हु एंगेज्ड अदर टू वर्क रेगुलरली फॉर देम, और जो पर्सन है जिन्होंने उन लोग को इंगेज किया है कि वो वर्क करे रेगुलरली फॉर देम, उनके लिए वो काम करे, उन्हें क्या बोलते हैं, एम्प्लॉयर. मतलब जो काम दे रहा है उसको बोलेंगे एम्प्लॉयर, जो काम कर रहा है उसको बोलते हैं एम्प्लॉयज. सो द रिमुनरेशन पेड बाय द एम्प्लॉयर टू एम्प्लॉयज नोन एज सैलरी और वेजेस. जो भी रिमुनरेशन उनको रिटर्न में कुछ मिल रहा है, एम्प्लॉयर पेड कर रहा है एम्प्लॉय को, उसको क्या बोलते हैं, इट इज़ कॉल्ड द सैलरी और द वेजेस. उसको हम क्या बोलते हैं, सैलरी बोलते हैं या तो वेजेस बोलते हैं. ओके, सो एग्जाम्पल ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट आर वर्किंग इन ऑफिस. ठीक है, कोई काम कर रहा है ऑफिस में, बैंक्स में कोई काम कर रहा है, इंश्योरेंस कंपनी में कोई काम कर रहा है, शॉप पे कोई काम कर रहा है, एज अ मैनेजर कोई काम कर रहा है, क्लर्क है, प्यून है, सेल्समैन है, ये सारे क्या है, एम्प्लॉयमेंट है. इनको ही हम लोग क्या बोलते हैं, एम्प्लॉयमेंट बोलते हैं. ठीक है, तो बिजनेस क्या हो गया, बिजनेस में सिंपली प्रोडक्शन, सेल, परचेज एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. प्रोफेशन में क्या हो गया, सम स्पेशल नॉलेज एज वेल एज स्किल टू डू एनी वर्क. कि कोई भी काम करने में क्या है कि कुछ स्पेशल आपके पास क्या होनी चाहिए, कुछ आपके पास कुछ वर्क होना चाहिए, एज वेल एज आपके पास कुछ एक स्किल होनी चाहिए, एक स्पेशल नॉलेज होना चाहिए कोई भी काम करने को, उसको हम लोग बोलते हैं प्रोफेशन. एम्प्लॉयमेंट मतलब क्या होता है कि कोई भी एक, इट इज़ एन एक्टिविटी जिसमें क्या है, कोई इंडिविजुअल वर्क करता है रेगुलरली वो काम करता है फॉर दी अनदर पर्सन, किसी और पर्सन के लिए काम करता है, और इन रिटर्न दे गेट रिम्यूनरेशन, उनको रिटर्न में क्या है, कुछ रिम्यूनरेशन, कुछ रिटर्न और पेमेंट मिलता है. तो जो काम कर रहा है उसको क्या बोलते हैं, एम्प्लॉयज़.
जो काम उनको प्रोवाइड किया है, जो उनको काम दिया है, एंगेज करवाया, उनको बोलते हैं एम्प्लॉयर। तो जो भी रेमुनरेशन पेड करता है एम्प्लॉयर एम्प्लॉई को, उसको बोलते हैं सैलरी और वेजेस। ओके, सो एग्जांपल ऑफ एम्प्लॉयमेंट आर वर्किंग इन ऑफिसेस, बैंक्स, इंश्योरेंस कंपनी, शॉप्स, एज अ मैनेजर, क्लर्क, प्यून, सेल्समैन एक्सेट्रा। ओके, सो नेक्स्ट वन इज डिस्टिंक्शन बिटवीन द बिजनेस प्रोफेशन एंड एम्प्लॉय। सो डिस्टिंक्शन बिटवीन द बिजनेस प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट अलॉन्ग विद द बेसिस ऑफ द डिस्टिंक्शन। ओके, सो फर्स्ट वन इज कमेंसमेंट। सो कमेंसमेंट मीन्स स्टार्टिंग ऑफ द बिजनेस, की स्टार्टिंग ऑफ एनीथिंग, कि बिजनेस कैसे स्टार्ट होता है, प्रोफेशन कैसे स्टार्ट होता है एंड एम्प्लॉयमेंट कैसे स्टार्ट होता है। सो इन द केस ऑफ बिजनेस, बिजनेस मे कमेंस विद द डिसीजन ऑफ द एंटरप्रेन्योर। ओके, बिजनेस कैसे स्टार्ट हो सकता है कि अगर कोई एंटरप्रेन्योर है, वेदर एंटरप्रेन्योर मीन्स कि एनी बिजनेसमैन, कि वो क्या है, वो अपने डिसीजन के, उसको किसी के डिसीजन पे क्या है, डिपेंडेंट नहीं होना है। तो अगर बिजनेस मे कमेंस विद द डिसीजन ऑफ द एंटरप्रेन्योर, उन एंटरप्रेन्योर के डिसीजन से क्या होगा, बिजनेस स्टार्ट हो सकता है। प्रोफेशन मे कमेंस ऑन द कंप्लीशन ऑफ ए डिग्री कोर्स बाय गेटिंग अ सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस। ठीक है, प्रोफेशन कैसे स्टार्ट होगा कि कोई जो भी डिग्री हम जिस चीज़ की ले रहे हैं, जैसे डॉक्टर की ले रहे हैं, लॉयर की ले रहे हैं, टीचर की ले रहे हैं, तो जैसे ही उसकी डिग्री कोर्स कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद क्या है, एक आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा, कि जैसे आपको रिजल्ट मिला होगा टेंथ का, वैसे मिलेगा, सॉरी अभी मिला नहीं है, मिलेगा। तो जैसे ही टेंथ का रिजल्ट आपको मिलता है, मिलेगा, वैसे ही हर एक डिग्री का क्या है, कोर्स का आपको एक सर्टिफिकेट मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप कोई भी प्रोफेशन में एंगेज हो सकते हो। जैसे अगर कोई डॉक्टर जिसने किया तो वो डॉक्टर बन सकता है, लॉयर है वो लॉयर बन सकता है, अगर उसने डिग्री को कोर्स कर लिया, अगर टीचर है उसने डिग्री कोर्स कर लिया, तो क्या होगा कि वो भी टीचर भी कहीं किसी एक स्कूल में टीचिंग करने लगेगा। एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट कमेंस ऑन ज्वाइनिंग ड्यूटी बाय एंटरिंग इनटू एन सर्विस ऑफ एग्रीमेंट। ठीक है, एम्प्लॉयमेंट में एम्प्लॉयमेंट कैसे कमेंस होगा, इट इज़ कमेंस बाय ज्वाइनिंग ड्यूटी बाय एंटरिंग इनटू अ सर्विस एग्रीमेंट। ठीक है, वो कैसे हो जाएगा कि कोई भी इंडिविजुअल क्या है, किसी भी एक सर्विस के एग्रीमेंट में आ जाएगा, किसी भी सर्विस में, जैसे कोई भी एम्प्लॉयमेंट के लिए, कोई भी एक प्रोफेशनल, सॉरी कोई भी अगर एम्प्लॉयमेंट में आना है, तो उससे रिलेटेड कोई भी कैसा, किस से रिलेटेड वो जॉब कर रहा है, किस कंपनी में काम कर रहा है, उस पे भी डिपेंड करता है कि उसका नेचर कैसा। अगर कोई ऐसी आईटी सेक्टर में काम कर रहा है, तो उसको कोई भी ऐसे डिग्री को वो चाहिए, जैसे उसको कोई भी बीटेक होना चाहिए, तो ये सब क्या है, ऐसे ही उसके लिए कोई भी एक सर्विस के एग्रीमेंट होना चाहिए। नेक्स्ट वन इज़ क्वालिफिकेशन। सो नो मिनिमम क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड बिफोर स्टार्टिंग बिजनेस। ठीक है, बिजनेस स्टार्ट करने के पहले कोई भी एक ऐसा सिंगल मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या है, कोई भी नहीं चाहिए। प्रिस्क्राइब्ड एंड प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन एंड ट्रेनिंग रिक्वायर्ड। इन द केस ऑफ प्रोफेशन क्या है कि कोई भी एक प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन और ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट होती है। ओके, हम ऐसा नहीं कह सकते कि बिना कोई प्रोफेशनल डिग्री के, बिना किसी क्वालिफिकेशन के, बिना किसी ट्रेनिंग के हम कोई भी प्रोफेशन ज्वाइन कर ले। सो देयर शुड बी अ प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन एंड ट्रेनिंग रिक्वायर्ड। कोई भी एक ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट होती है। एम्प्लॉयमेंट में क्वालिफिकेशन डिपेंड्स अपॉन द नेचर ऑफ जॉब। कि क्वालिफिकेशन किस पे डिपेंड करता है, कि किस टाइप का नेचर जॉब का नेचर है, कि कैसा जॉब है। कि कोई, अब जैसे कोई प्यून है, उसको क्या है कि कोई भी टेंथ पास हो, ट्वेल्थ पास हो, वो बन सकता है। अब कोई बैंक में है, तो उसको क्या है कि जो भी बैंक के एग्ज़ाम होते हैं उसको क्वालिफाई करना पड़ेगा। कोई आईटी सेक्टर में जाना चाहता है, आईटी सेक्टर में है, तो उसको इंजीनियरिंग में इंजीनियर होना। तो ये डिपेंड करता है कि नेचर ऑफ जॉब, कि कौन से वो जॉब को फेवर कर रहा है, किस जॉब में वो जाना चाह रहा है। ओके, नेक्स्ट वन इज़ इन्वेस्टमेंट। सो कैपिटल रिक्वायरमेंट डिपेंड्स ऑन द स्केल ऑफ बिजनेस। जो कैपिटल का रिक्वायरमेंट है वो किस पर डिपेंड करता है, कि कैपिटल रिक्वायरमेंट डिपेंड अपॉन द स्केल ऑफ बिजनेस। कि बिजनेस का स्केल कैसा है, बिजनेस लॉन्ग टर्म के लिए है या शॉर्ट टर्म के लिए है, लार्ज स्केल बिजनेस है कि स्मॉल स्केल बिजनेस है, मतलब कि वो कितना बड़ा बिजनेस है, इस पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है कि वो जो बिजनेस है वो
लॉन्ग स्केल का है, लार्ज स्केल का है या स्मॉल स्केल का है, वो जो प्रोडक्शन उसको छोटे लेवल पे करना है, स्मॉल लेवल पे करना है कि लार्ज स्केल पे करना है, तो इस पे भी क्या करता है, ये इन्वेस्टमेंट डिपेंड करता है. इन द केस ऑफ दैट इज प्रोफेशन, सो लिमिटेड कैपिटल इन्वेस्टमेंट इज रिक्वायर्ड. इसमें क्या है कि कोई लिमिटेड कैपिटल ही रिक्वायरमेंट होती है किसकी, इन्वेस्टमेंट करने के लिए कोई भी पैसे की जो रिक्वायरमेंट है, आप कितना इन्वेस्ट करोगे, तो लिमिटेड ही कैपिटल उसमें चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए. एंड इन दिस नो कैपिटल इन्वेस्टमेंट इज़ रिक्वायर्ड, कि हमको कहीं इन्वेस्ट नहीं करना है. हमने कोई जॉब कर ली, अब हमें को क्या करना है, किसी कंपनी में जाके काम करना है. तो इन दिस केस कोई भी ऐसा डिफरेंट इन्वेस्टमेंट रिक्वायरमेंट नहीं होता है. किसके केस में, आपके एम्प्लॉयमेंट के. नेक्स्ट वन इज रिस्क. इन बिजनेस देर इज रिस्क, ऑलवेज रिस्क एंड अनसर्टेनिटी, कि बिजनेस में हमेशा ही रिस्क भी होता है और अनसर्टेन भी होता है, वो कोई फिक्सेशन उसमें नहीं होता है. देर इज ऑलवेज रिस्क, हमेशा ही रिस्क भी रहता है और अनसर्टेन होता है, मतलब यू कांट अश्योर दैट कि अभी आपका इस पीरियड ऑफ टाइम के बाद आपको कोई भी रिस्क नहीं होगा. जैसे अभी आप ये देख लो कोविड में, क्या किस जो भी सारे बिजनेसमैन थे उनको पता था कि ऐसा कोई पेंडेमिक आने वाला है. कोई भी अनसर्टेनिटी होती है, क्योंकि रिस्क क्या है, वो कभी भी आ सकता है. रिस्क इज़ ऑलवेज एंड एवरीवेयर, वो हमेशा ही. तो इसमें क्या है, बहुत ज़्यादा चांसेस होती हैं बिजनेस में रिस्क और अनसर्टेनिटी की. इन प्रोफेशन देर इज़ लिटिल रिस्क प्रेजेंट. प्रोफेशन में क्या होता है कि बहुत रेयर ही क्या होता है कि इसमें रिस्क होता है, कि आप कहीं कोई ऐसा डिग्री ले लिए, स्पेशल नॉलेज हो गया, स्किल हो गया, बट आपको कहीं में भी कहीं आपको अपने प्रोफेशन में कोई वर्क नहीं मिल रहा है. तो यहाँ पे क्या है, बहुत लिटिल ही रिस्क होता है, बहुत ज़्यादा बिजनेस की तरह उतना रिस्क नहीं होता है. इन द केस ऑफ एम्प्लॉयमेंट देयर इज़ नो रिस्क इन्वॉल्व, एम्प्लॉयमेंट में कोई भी ऐसा रिस्क इन्वॉल्व नहीं होता है. नेक्स्ट वन इज़ ट्रांसफ़र ऑफ इंटरेस्ट. The transfer of interest is possible with some formalities. जो भी interest है कि अपना क्या है, हम मेरा interest है कि transfer की, मेरा जो है मैं करना चाह रही हूँ, फिर मेरे जो भी अलग siblings, मेरे siblings हो गए या मेरे brother sister जो भी है, वो क्या है कि the transfer of interest is possible with some formalities, कि हम क्या कर सकते हैं कि अपने interest को या जो भी interest rate है, different case में क्या है वो ट्रांसफ़र हो सकता है विद दी सम फॉर्मेलिटीज़. ट्रांसफ़र ऑफ इंटरेस्ट इज़ नॉट पॉसिबल, ठीक है. और इसमें क्या है, ट्रांसफ़र ऑफ इंटरेस्ट, अब जो मेरा स्किल नॉलेज है वो मैं किसी और में तो ट्रांसफ़र नहीं कर सकती हूँ ना, कि मैंने अपने ब्रदर में दे दिया कि तुम्हारे पास भी यही मेडिकल वाली डिग्री आ गई, ऐसा तो इम्पॉसिबल है. तो इसमें पॉसिबल नहीं है. नॉट पॉसिबल टू ट्रांसफ़र दी सर्विस कॉन्ट्रैक्ट. अब सर्विस का जो कॉन्ट्रैक्ट है मुझे 3 साल का मिला है, अब क्या मैं अब किसी भी अदर पर्सन को इसको ट्रांसफ़र नहीं कर सकती हूँ. बट बिजनेस में क्या है कि ये क्या होता है, पैरेंटल होता रहता है. मेन ऑब्जेक्टिव इज, द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस इज़ टू अर्न प्रॉफिट. बिजनेस का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि हमें पता है कि वो प्रोडक्शन कर रहा है, परचेज कर रहा है, सेल कर रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन कर रहा है गुड्स एंड सर्विसेज का, विद द मेन ऑब्जेक्टिव इज़ टू अर्न मोर एंड मोर प्रॉफिट, वो प्रॉफिट को ही अर्न करना चाह रहा है. नेक्स्ट वन इज इन द केस ऑफ अ प्रोफेशन, द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ प्रोफेशन इज़ टू प्रोवाइड सर्विस. इनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, जैसे एज अ टीचर कोई क्या करता है, सर्विस प्रोवाइड करता है. डॉक्टर क्या होता है, वो सर्विस प्रोवाइड करते हैं. लॉयर क्या होते हैं, वो सर्विस प्रोवाइड करते हैं. तो इनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है प्रोफेशन का, कि सर्विस प्रोवाइड करना. ओके, सो द मेन इन द केस ऑफ एम्प्लॉयमेंट द मेन ऑब्जेक्टिव of employment is to earn income in the form of salary by satisfying the employer. इनका main objective क्या होता है employment का, to earn income. Income को earn करना, salary earn करना in the form of salary. Salary के form में वो income को क्या करते हैं, earn करते हैं by satisfying the employer. जिनके under वो काम कर रहे हैं उनको satisfy करके वो क्या करते हैं, अपनी salary और income को क्या करते हैं, earn करते हैं. Okay, so द नेक्स्ट वन इज कोड ऑफ कंडक्ट. देर इज़ नो प्रिस्क्राइब कोड ऑफ कंडक्ट और बिजनेस फॉर द बिजनेस. ओके, कोई भी ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशन जो कोड ऑफ कंडक्ट होते हैं बिजनेस में कोई भी प्रिस्क्राइब्ड नहीं है. कोई भी एक श्योर एंड सर्टेन रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं होते हैं. कोड ऑफ कंडक्ट इज प्रिस्क्राइब्ड बाई द प्रोफेशनल एसोसिएशन.
ठीक है, जिस भी एसोसिएशन से रिलेटेड है, वेदर इट इज़ फ्रॉम बार काउंसिल, मेडिकल काउंसिल, एजुकेशनल काउंसिल, तो उनके क्या क्या अपने अपने कोड ऑफ कंडक्ट होते हैं एंड द टर्म ऑफ कंडीशन ऑफ सर्विस कॉन्ट्रैक्ट आर एप्लीकेबल ऑन दी एम्प्लॉय. ठीक है, अब जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, डिफरेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, वो क्या है, सारे एप्लीकेबल है एम्प्लॉयज़ के टर्म में. ठीक है, एम्प्लॉयज़ को ज़्यादा ये सब टर्म्स एंड कंडीशंस, रूल एंड रेगुलेशंस को क्या करना पड़ता है, फॉलो करना पड़ता है. नेक्स्ट वन इज़ नेचर ऑफ वर्क इन्वॉल्व, कि किस टाइप के वर्क इसमें इन्वॉल्व थे, कि वर्क जो भी वर्क इन्वॉल्व है उनका नेचर कैसा है. सो इट इन्वॉल्व प्रोडक्शन, परचेज, सेल, एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. ठीक है, इनमें क्या होता है कि गुड्स का हम लोग प्रोडक्शन करते हैं, परचेज करते हैं गुड्स एंड सर्विसेज का, सेल करते हैं गुड्स एंड सर्विसेज को, एक्सचेंज करते हैं गुड्स एंड सर्विसेज एज वेल एज डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, गुड्स का डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं. इन द केस ऑफ प्रोफेशन इट इन्वॉल्व्स रेंडरिंग द पर्सनलाइज्ड सर्विस ऑफ द स्पेशलाइज्ड नेचर. इसमें क्या होता है कि जो भी पर्सन की अपनी सर्विस होती है उसको वो रेंडर करता है, मींस उसको वो प्रोवाइड करता है. ओके, तो सिंपली इन द केस ऑफ बिजनेस क्या करते हैं, गुड्स का प्रोडक्शन, परचेज, सेल, एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. और प्रोफेशन में जिसने जिसके पास कोई भी अपनी पर्सनलाइज सर्विस है, पर्सनल सर्विस है, वो क्या करता है, उसको रेंडर करता है, प्रोवाइड करता है. इन द केस ऑफ एम्प्लॉयमेंट इट इन्वॉल्व्स परफॉर्मिंग बाय द वर्क एज असाइंड बाय द एम्प्लॉयर. जो भी एम्प्लॉयमेंट में क्या होता है कि कोई भी वर्क को क्या करना पड़ता है, परफॉर्म करना पड़ता है, फुलफिल करना पड़ता है, जो भी असाइंड हुआ बाय द एम्प्लॉयर. जो भी एम्प्लॉयड वर्क असाइन किया है, डिफरेंट वर्क्स किया, आज आपको ये काम करना है, आज आपको ये काम करना है, तो वो सारे वर्क क्या करता है, कोई भी एम्प्लॉई करता है. नेक्स्ट वन इज़ रिवॉर्ड. सो इन द केस ऑफ रिवॉर्ड, रिवॉर्ड मीन्स क्या, उनको अगर वो काम करेंगे तो उनको इन रिटर्न क्या मिलेगा. सो रिवॉर्ड फॉर बिजनेस इज कॉल्ड प्रॉफिट, कि अगर बिजनेस अच्छा हो गया, बिजनेस प्रॉपरली चल गया, तो बिजनेस का रिवॉर्ड क्या होगा कि प्रॉफिट बहुत ज़्यादा होगा. इन द केस ऑफ एम्प्लॉयमेंट, सॉरी, इन द केस ऑफ प्रोफेशन, रिवॉर्ड फॉर प्रोफेशन इज कॉल्ड फीस. जैसे बोलते हैं ना कि डॉक्टर की फ़ीस बहुत ज़्यादा है, लॉयर की फ़ीस बहुत ज़्यादा है, तो रिवॉर्ड फॉर प्रोफेशन इज़ कॉल्ड फीस. ठीक है, उनको क्या मिलता है, फीस मिलता है. रिवॉर्ड फॉर एम्प्लॉयमेंट इज़ कॉल्ड सैलरी और वेजेस, उनको क्या मिलता है, सैलरी और वेज मिलता है एम्प्लॉयमेंट. सो इट इज़ द बेसिक डिफरेंस बिटवीन द बिजनेस, प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट. ओके, नाउ द नेक्स्ट वन इज नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी. ओके, सो लेट्स स्टार्ट नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी. सो द एक्टिविटीज विच आर अंडरटेकन बाय एन इंडिविजुअल विथ अ मोटिव ऑफ द गेटिंग साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन आर नोन एज इकोनॉमिक नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज. ठीक है, वो सारी एक्टिविटी जो कोई एक इंडिविजुअल करता है इस मोटिव के साथ कि उसको साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन मिले, मीन्स मेंटली सेटिस्फेक्शन मिले. आप ऐसे बहुत सारे काम करते होंगे कि आपको क्या होता होगा, मेंटल सेटिस्फेक्शन मिलता होगा. लाइक कि आप सॉन्ग सुनते होंगे कि अरे अच्छा नहीं लग रहा है, सॉन्ग सुनते हैं, टीवी देखते होंगे, फ़ोन में गेम्स खेलते होंगे, किसी को अच्छा लगता है तो वो बाहर पार्क में जाता है, साइकिलिंग करता है, या कोई राइडिंग करता है, एज वेल एज कोई मूवी देखने जाता है, तो अब टेम्पल कोई जा रहा है, तो ये सारे क्या है, जो ये सारे एक्टिविटीज़ विच इज़ डन बाय द इंडिविजुअल फॉर देयर साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन. मीन्स बोलते ना कि मन नहीं लग रहा है, तो ये क्या है, सब ये साइकोलॉजिकल है. मतलब हम मेंटली, हमको जो चीज़ सेटिस्फेक्शन देती है उनको हम क्या बोलते हैं कि नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़. लाइक गोइंग टू टेम्पल, कोई क्या है टेम्पल में जा रहा है. लाइक चैरिटी, चैरिटी होती है ना डिफरेंट, तो उसमें कोई चैरिटी में क्या कर रहा है, डिफरेंट फंड को प्रोवाइड कर रहा है. सोशल सर्विस, कोई बहुत लोग क्या है, सोशल वेलफेयर और सोशल सर्विसेज कर रहे हैं. प्रोडक्शन फॉर द सेल्फ कंजप्शन, अब आप क्या कर रहे हो अपने ही घर में, अपने ही घर में आप क्या कर रहे हो, प्लांटिंग कर रहे हो या वेजिटेबल्स लगा रहे हो. ठीक है, तो वो सेल्फ कंजप्शन के लिए आप कोरिएंडर लगा रहे हो या कोई भी डिफरेंट वेजीज जो होती है वो अपने घर में ही लगाते हैं. हम लोग डिफरेंट फ्लावर्स को लगाते हैं कि पूजा करने के लिए. तो ये सब क्या है, कोई भी प्रोडक्शन करना, बट इट इज़ फॉर द सेल्फ कंजप्शन. अगर वही प्रोडक्शन मैं क्या कर रही हूँ, अपने ब्रॉड लेवल पे कर रही हूँ, मतलब डिफरेंट क्या है, लैंड पे कर रही हूँ, वीट को प्रोड्यूस कर रही हूँ,
एज वेल एज मैं फ्रूट्स वेजिटेबल्स को प्रोड्यूस कर रही हूँ और उनको प्रोड्यूस करने के बाद उनको मार्केट में सोल्ड आउट कर रही हूँ, तो ये क्या हो गया, इकोनॉमिक एक्टिविटी हो गया क्योंकि इन रिटर्न मुझे पैसा मिल रहा है। बट इसमें क्या है कि हम जो भी काम कर रहे हैं इट इज़ ओनली फॉर दी सेल्फ कंजप्शन, हम अपने कंजप्शन और अपने सेटिस्फेक्शन के लिए वो जो काम करते हैं, ऑल एक्टिविटीज़ आर कॉल्ड दी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। आई थिंक अभी इतने एग्जाम्पल के बाद आपको समझ में आ गया होगा। द एंड रिजल्ट ऑफ एन इकोनॉमिक नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ इज़ नॉट अर्निंग प्रॉफिट, ठीक है, उसका जो रिजल्ट होता है अल्टीमेटली, अब आप सॉन्ग सुनते हो तो उसका ये थोड़े कि आपको रिटर्न में कुछ पैसा मिलता है, या आप कुछ टीवी देख रहे हो या आप गेम खेल रहे हो, पबजी खेलते हैं बच्चे, वो पबजी खेलने से क्या उनको ऐसा तो है कि पैसा मिलता है, इट्स फॉर ओनली फॉर द साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन। तो जो भी रिजल्ट होगा उन नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का वो क्या है, इट्स नॉट अर्निंग प्रॉफिट, उससे प्रॉफिट अर्न नहीं हो रहा है, और क्रिएशन ऑफ वेल्थ, कोई भी वेल्थ कोई भी मनी क्रिएट नहीं हो रही है, बट इट गिव्स सेटिस्फेक्शन, बट आपको क्या है कि आप कहते हो अरे अच्छा लगता है, मतलब सेटिस्फेक्शन मिलता है, इसीलिए वो सारी एक्टिविटीज़ हम करते हैं। ओके, सो इट इज़ ऑल अबाउट योर नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, वेदर ओके वेदर एन एक्टिविटीज़ इज इकोनॉमिक और नॉन इकोनॉमिक, इट डिपेंड्स ऑन द मोटिव विथ विच इट इज परफॉर्म। ओके, कि कोई भी एक्टिविटी वो इकोनॉमिक है कि कोई भी एक्टिविटी वो नॉन इकोनॉमिक है, ये किस पे डिपेंड करता है कि किस मोटिव से हम वो काम कर रहे हैं, कि वो एक्टिविटी परफॉर्म करने के पीछे हमारा क्या मोटिव था। ठीक है, हम कोई भी काम कर रहे हैं तो किसी तो मोटिव के साथ काम कर रहे होंगे, तो वो काम करने के पीछे हमारा क्या मोटिव था। सो द सेम एक्टिविटी सॉरी द सेम एक्टिविटी कैन बी इकोनॉमिक इफ़ इट रिजल्ट इन अर्निंग मनी, अगर कोई भी एक्टिविटी इकोनॉमिक तभी होगी जब उसके रिजल्ट में हम क्या कर रहे हैं और प्रॉफिट को अर्न कर रहे हैं, एंड कैन बी नॉन इकोनॉमिक इफ़ एन इकोनॉमिक एक्टिविटी सॉरी कैन बी नॉन इकोनॉमिक इफ़ एंड रिजल्ट इज़ नॉट मॉनिटरी गेन, और वो एक एक्टिविटी नॉन इकोनॉमिक होगी जब रिजल्ट एंड में हम कोई भी मॉनिटरी गेन मतलब इनकम या मनी से रिलेटेड कोई भी गेन नहीं कर रहे हैं। ठीक है, उससे रिलेटेड कोई गेन नहीं हो रहा है, मतलब वो सारी एक्टिविटी नॉन इकोनॉमिक होगी। फॉर एग्जाम्पल व्हेन अ टीचर इज टीचिंग इन अ स्कूल व्हेन टीचर इज टीचिंग इन अ स्कूल इट इज़ एन इकोनॉमिक एक्टिविटी। ठीक है, कोई भी टीचर क्या करिए स्कूल में टीच करिए, फॉर एग्जाम्पल मैं क्या हूँ टीच कर रही हूँ स्कूल में, इट इज़ एन इकोनॉमिक एक्टिविटी, वो क्या होगी, वो इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी बिकॉज ही और शी गेट्स सैलरी फॉर टीचिंग, क्योंकि उसको क्या है वो उस वर्क को कर रही है तो उसको रिटर्न में क्या मिल रहा है, सैलरी, और सैलरी मिल रही है। ठीक है, कोई भी एक पर्टिकुलर टीचर है क्या कोई डॉक्टर है वो क्या कर रहा है, वो कहीं पे भी काम कर रहा है, मतलब एग्जांपल हम टीचर का ही ले लेते हैं यहाँ पे, कि टीचर क्या है टीचिंग कर रही है स्कूल में, तो वो क्या है उसको इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी क्योंकि इन रिटर्न ही और शी गेट दी सैलरी फॉर दी टीचिंग, वो टीच कर रही है तो उसको सैलरी मिल रही है। व्हेन द टीचर इज़ टीचिंग हिज और हर सन, और कोई भी टीचर क्या है वो क्या कर रही है अपने सन को क्या कर रही है टीच कर रही है, अपने डॉटर को क्या कर रही है टीच कर रही है। ठीक है, घर पे तो अब क्या वो अपने बेटे को कोई भी टीचर टीच करेगी तो क्या रिटर्न में वो उससे पैसा मांगेगी कि मैंने तुमको आज एक घंटा पढ़ाया मुझे 500 रुपया दो, ऐसा तो होगा नहीं। तो ये क्या है, ये सारी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी बिकॉज इन रिटर्न उसको कोई भी मॉनिटरी गेन नहीं हो रहा है, दिस इज़ इन नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी एज ही और शी विल नॉट गेट एनी मॉनिटरी बेनिफिट, कोई भी उसको मॉनिटरी बेनिफिट नहीं मिल रहा है फॉर दी टीचर, बट द एंड रिजल्ट इज सेटिस्फेक्शन ऑफ टीचिंग ओन वंस ओन चाइल्ड, बट उसको एक ये सेटिस्फेक्शन मिल रहा है कि आज उसने अपने चाइल्ड को क्या है टीच किया, तो ये सेटिस्फेक्शन उसको मिलेगा कि नहीं, अगर उसने एक घंटा दो घंटा भी अपने बच्चे को पढ़ा लिया देन ही और शी विल सेटिस्फाइड, कि उसको क्या है साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन मिला कि उसने अपने बच्चे को पढ़ाया। सो इन द सेम वे व्हेन अ फार्मर इज प्रोड्यूसिंग क्रॉप फॉर सेलिंग इन द मार्केट इट इज़ कॉल्ड द इकोनॉमिक एक्टिविटी, कोई भी फार्मर क्या कर रहा है क्रॉप को प्रोड्यूस कर रहा है फॉर सेलिंग इन द मार्केट, मार्केट में सेल करने के, अभी जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया कि मैं क्या कर रही हूँ एक लैंड ले ली हूँ उसमें प्रोडक्शन कर रही हूँ क्रॉप का, डिफरेंट वेजिटेबल्स का फ्रूट्स का,
तो वो क्या कर रही है, उसको मैं मार्केट में सेल कर दे रही हूँ. तो दिस इज़ द एग्जांपल ऑफ, बताइए, दिस इज़ द एग्जांपल ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी. वही मैं क्या कर रही हूँ, अपने ही रूफ पे या अपने बाहर गार्डन पे क्या कर रही हूँ, थोड़ी वेजिटेबल्स को क्या कर दे रही हूँ, सो कर दे रही हूँ. फॉर एग्जांपल कोरिएंडर है, चिलीज है, डिफरेंट एज वेल एज डिफरेंट कैबेज हो गया, ब्रिंजल्स हो गया, जो भी डिफरेंट वेजिटेबल्स हैं उनको मैं क्या कर रही हूँ, सो कर रही हूँ, कल्टिवेट कर रही हूँ फॉर सेल्फ सेटिस्फेक्शन, अपने ही के लिए, दूसरों उसको सोल्ड आउट नहीं करने का. तो वो क्या है, दीज ऑल आर दी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी. सो फार्मर इज़ प्रोड्यूसिंग द क्रॉप इन द मार्केट, इट इज़ कॉल्ड द इकोनॉमिक एक्टिविटी. बट व्हेन ही इज़ कल्टिवेटिंग क्रॉप फॉर सेल्फ कंजप्शन, वो खुद के कंजप्शन के लिए अगर वो क्या कर रहा है, कल्टिवेट कर रहा है, इट इज़ कॉल्ड द नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी. इसको क्या बोलते हैं, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी बोलते हैं. ओके, सो इट्स ऑल अबाउट योर टूडेज क्लास. वी विल कंटिन्यू इट further in the next class. Okay, thank you.